Hello everyone, your host and dost Neha is back again. In this series of teaching you vocabulary words using the mnemonic technique, let's learn a few more words together. The first word of the day is rage, R-A-G-E. Rage means extreme anger. Kisi cheez pe bahut gussa aana. Now using the mnemonic technique, can you see this word age here? हिंदी में कहते हैं उम्र हो गई एंड आप लोगों ने सुना होगा जैसे जैसे हमारे दादा परदादा इन लोगों की एज होती जाती है दे स्टार्ट बिकमिंग रियली इरिटेंट चिड़चिड़े हो जाते हैं इन्हें छोटी छोटी बात पे गुस्सा आने लगता है सो जैसे जैसे बंदे की एज हो जाती है वो चिड़चिड़ा हो जाता है गुस्से वाला हो जाता है दिस इज हाउ वी कैन लर्न दिस वर्ड रेज रेज मीन्स गुस्सा एक्सट्रीम एंगर एनॉयंस Now this is also a root word R-A-G-E, R-A-G-E, rage, that means anger. So this root word can help you recognizing all the words like umbrage, rageacious, in any of the word you, where you'll see R-A-G-E, you'll be able to understand from now onwards that it is somewhere or the other related to anger. Like look at this word umbrage. The moment you will see rage here, jaise hi aapne rage dekha, like I taught you just, कि जहां पर भी आपको रेज दिखे आपको इस रूट वर्ड का मतलब है एंगर समझ जाना है दैट द वर्ड इज समवेयर और द अदर रिलेटेड टू एंगर सो अम्ब्रेज ऑल्सो मीन्स एक्सट्रीम एनोयंस इरिटेशन जो कि गुस्से के ही सिम्टम्स हैं किसी चीज पे एनोयंस किसी चीज से गुस्सा हो जाना इरिटेट हो जाना ये सब गुस्से के सिम्टम्स है सो अम्ब्रेज ऑल्सो मीन्स रिजेंटमेंट एग्जैक्ट एनॉयंस इरिटेशन रिजेंटमेंट कैन ऑल्सो बी यूज फॉर दिस गुस्सा सो अभी हमने क्या सीखा दैट देयर इज अ रूट वर्ड नेम्ड आर ए जी ई दैट मीन्स एंगर सो इन व्हाटसोएवर वर्ड वी विल सी दिस रूट वर्ड रेज वी कैन कंक्लूड That the meaning of this word is somewhere or the other related to anger, gussa, annoyance. Like umbrage also means annoyance, gussa, irritation. There's one more word, rageacious, that is used as an adjective. Matlab, wo insaan jo gusse wala hai. A person that is full of, you know, anger, that has a resentful nature. So here, rageacious also means somebody who has a lot of anger in him or her. Now the next word of the day is bandit. B-A-N-D-I-T. Bandit means somebody who is a thief or a robber. कोई चोर है उसको हम bandit भी कहते हैं Now the mnemonic technique to learn this word bandit is when we pronounce this word bandit थोड़ा थोड़ा ये word पंडित से मिलता हुआ लग रहा है No offense, it is not to harm anybody's sentiments. It is just an example कि मेरे घर के पास एक temple है and उस temple का पंडित बहुत बड़ा चोर है. This is how we can learn it. Bandit, pandit means robber. Somebody who is a thief, चोर, जो पैसे चुरा ले. So let's revise once again. Rage का क्या मतलब था? बहुत गुस्सा आना. Rageacious, umbrage भी इसी से related थे. Next we have bandit. Bandit means robber. Next word we have remiss. Remiss means negligent. Or careless. जैसे generally बच्चे होते हैं जो कहीं पर भी सामान छोड़ के आ जाते हैं and they are not much careful. It is opposite of the word careful. Somebody who is very cautious, हर चीज का ध्यान रखता है, like mothers or parents, we can say, उनके opposite होते हैं बच्चे, जो चीजों का ध्यान नहीं लगते रखते, बड़ा careless attitude होता है. That attitude is also called remiss. Now let's come to the mnemonic technique to learn it. Remiss. Can you see this word miss in remiss? Miss. जना जो हर सामान को कहीं मिस करके आ जाए खो दे वो क्या होगा वो केयरलेस होगा नेग्लिजेंट होगा तो दिस इज हाउ वी कैन लर्न इट रेमिस इटसेल्फ इज हैविंग मिस वर्ड इन इट एंड व्हेन अ पर्सन मिसेस एवरीथिंग लाइक यू नो द पर्सन इज नॉट वेरी केयरफुल अबाउट हिज और हर पोजेशंस बिलोंगिंग्स देन दैट पर्सन इज अ नेग्लिजेंट पर्सन नेग्लिजेंट है केयरलेस है और हम क्या वर्ड यूज कर सकते हैं रेमिस है
नेक्स्ट वर्ड इन द रो इज हीडियस, HIDEOUS. हीडियस मीन्स वेरी अग्ली, जो दिखने में बिल्कुल भी ब्यूटीफुल नहीं है. ब्यूटीफुल का ऑपोजिट है. ब्यूटीफुल के लिए हमने लास्ट वीडियो में, अगर आप लोग सारी वीडियोस में हमें फॉलो कर रहे हैं, तो एक वर्ड सिखाए थे. इनफैक्ट रादर एक वीडियो में हमने 6-7 वर्ड सिखाए थे टू सब्स्टिट्यूट दिस वर्ड ब्यूटीफुल. आई होप यू ऑल रिमेंबर इट. आई वॉन्ट यू ऑल टू राइट ऑल दोज वर्ड्स इन द कॉमेंट बॉक्स. मैं देखना चाहूंगी कितने लोग लर्न कर रहे हैं, जिसमें से एक वर्ड मैं अभी रिवाइज करा रही हूँ जो थोड़ा सा मुश्किल था, पल्क्रीट्यूडिनस. बाकी इजी वाले मुझे लगता है आपको याद होंगे. पल्क्रीट्यूडिनस मतलब था वेरी ब्यूटीफुल. सो ऑपोजिट ऑफ दिस वर्ड ब्यूटीफुल और पल्क्रीट्यूडिनस इज हीडियस, मतलब समबडी हु इज नॉट पल्क्रीट्यूडिनस, समबडी हु इज नॉट वेरी ब्यूटीफुल, और ही और शी इज अगली, सुंदर नहीं है, अच्छा नहीं दिखता. याद कैसे करेंगे? देखिए निमोनिक टेक्निक जो मैं आपको याद करने के लिए इसमें से कुछ बना पाई, वो मुझे दिखा वर्ड हाइड, और हाइड से मैं एक कहानी बना पाई कि अगर हमारी कोई चीज अच्छी नहीं है, कोई हमारा बिटर ट्रूथ है कोई, या लेट से किसी के हाथ अच्छे नहीं है या पैर अच्छे नहीं है, तो हम उसको छुपाने की कोशिश करते हैं, हाइड करने की कोशिश करते हैं. लाइक लेट से देयर इज अ गर्ल नेम्ड रीटा, उसके पैर अच्छे नहीं है, अगली है बिल्कुल, तो वो अपने पैरों को हमेशा हाइड करने की कोशिश करती है. या लेट्स टेक वन मोर एग्जांपल, मेरी लाइफ का कोई अगली बैड बिटर ट्रूथ है, सच्चाई है, जो कि जब भी मैं याद करती हूँ आई फील बैड, तो मैं लोगों से उस अगली सच्चाई को हाइड करने की कोशिश करूंगी. कैसे याद करेंगे? हीडियस मीन्स अगली, हीडियस में ही छुपा हुआ है वर्ड हाइड. जो चीज भी हम हाइड करने की, उन्हीं सब चीजों को कोशिश करेंगे जो अगली होंगी, जो अच्छा हमारे जिंदगी का सच नहीं होगा. दैट ऑल थिंग्स वील ट्राई टू हाइड. सो हीडियस मीन्स हाइड करना, सॉरी हीडियस मीन्स समथिंग दैट इज वेरी अगली. एंड याद कैसे करेंगे? विद दिस नेमोनिक टेक्निक हाइड. नेक्स्ट वर्ड इन द सीरीज इज एग्जीजेंट, EXIGENT. एग्जीजेंट मीन्स समथिंग दैट इज वेरी अर्जेंट, जिस चीज के लिए हमें बहुत ज्यादा अर्जेंसी है. लाइक फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट टू से देर इज एन अर्जेंट रिक्वायरमेंट ऑफ टीचर्स इन आर स्कूल. सो इंस्टेड ऑफ यूजिंग दिस वर्ड अर्जेंट, आई कैन ऑल्सो मेक दिस सेंटेंस बाय सेइंग देर इज एन एग्जीजेंट रिक्वायरमेंट ऑफ टीचर्स इन आर स्कूल. सो एग्जीजेंट मीन्स अर्जेंट. नाउ लेट्स कम टू द निमोनिक टेक्निक टू लर्न दिस वर्ड एग्जीजेंट. एग्जीजेंट वर्ड जब मैं बोल रही हूं तो देखने में मुझे कुछ कुछ एग्जीजेंट, एक्सीडेंट सिमिलर लग रहा है. बोल के देखिए, एग्जीजेंट एक्सीडेंट सेम सा लग रहा है. दिस इज हाउ वी कैन लर्न इट. इट इज जस्ट अ टेक्निक टू मेक यू मेमोराइज दिस वर्ड एग्जीजेंट. एग्जीजेंट इज समवेयर और द अदर सिमिलर टू एक्सीडेंट. जैसे ही एक्सीडेंट होता है, अर्जेंसी होती है, लोग जल्दी से अर्जेंट मोड पे एम्बुलेंस बुलाते हैं, उनके कंसर्न्ड घर वालों को बुलाते हैं. सो एक जब एक्सीडेंट होता है तो इंसान अर्जेंट अर्जेंसी मोड पे आ जाता है, इमरजेंसी मोड पे आ जाता है. देयरफॉर एग्जीजेंट मींस अर्जेंट. आई रिपीट वंस अगेन, एग्जीजेंट और एक्सीडेंट सिमिलर लग रहे हैं. जैसे ही एक्सीडेंट होता है हम अर्जेंट मोड पे आ जाते हैं. देयरफॉर एग्जीजेंट मींस अर्जेंट. दिस इज हाउ वी कैन लर्न इट. नाउ नेक्स्ट वर्ड ऑफ द सीरीज इज एडिफाई. एडिफाई का मतलब होता है किसी को एडुकेट करना, पढ़ाना. नाउ हियर हाउ आर वी गोइंग टू रिमेंबर दिस वर्ड एडिफाई? इन द वर्ड एडिफाई इटसेल्फ वी कैन सी दिस वर्ड ईडी, या ईडी या ईडीयू इज द शॉर्ट फॉर्म ऑफ एडुकेशन. ऐसे हम याद कर सकते हैं, ईडी ईडीयू एडुकेशन की शॉर्ट फॉर्म है. एडिफाई मीन्स टू एडुकेट समबडी, किसी को पढ़ाना. एंड द नेक्स्ट वर्ड ऑफ द सीरीज इज हूलिगन, HOOLIGAN. हूलिगन कौन होता है? समबडी हु इज अ विलन, शैतान है. जो हर मूवी में एक ना एक शैतान होता है, हूलिगन होता है, जो नेगेटिव कैरेक्टर प्ले करता है, ही और शी इज बीइंग कॉल्ड हूलिगन. इंग्लिश में हम अगर कोई लड़की नेगेटिव कैरेक्टर है तो वैम्प भी कहते हैं, वैम्पायर, इसे हम हूलिगन कह सकते हैं. अब इसको याद करने के लिए नेमोनिक टेक्निक क्या हम निकाल सकते हैं? मुझे इस वर्ड में एक वर्ड दिखा, गन छुपा हुआ, GAN.
मैं इसको GUN गन की तरह ट्रीट कर सकती हूँ। एंड अब आप खुद रिलेट कर सकते हैं विलेन के पास क्या होती है, गन। दिस इज हाउ वी कैन लर्न इट। हूलीगन में ही वर्ड था गन। गन किसके पास होती है, विलेन के पास। सो हूलीगन इज अ पर्सन हु प्लेज अ नेगेटिव रोल और ही और शी इज अ विलेन। नेक्स्ट वर्ड इन द सीरीज इज LASSITUDE, लैसिट्यूड। लैसिट्यूड क्या मतलब होता है, लैसिट्यूड मीन्स होता है अ स्टेट ऑफ फिजिकल एंड मेंटल रिलैक्सेशन, लेथार्जी। जब हम थोड़ा आलस फील करते हैं, लेथार्जिक फील करते हैं। इधर आगे बढ़ने से पहले कल की वीडियो में, लास्ट वीडियो में जो हमारी नेमोनिक टेक्निक से वीडियो थी, मैंने आपको कुछ वर्ड सिखाए थे फॉर अ पर्सन हु इज लेजी। आई होप आप सबको याद होंगे। आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू ऑल टू राइट दोज वर्ड्स इन द इनबॉक्स, कमेंट बॉक्स में आप लिख कर मुझे भेजें। लैसिट्यूड को हम जनरली बोलते हैं वो लोग जो आलसी हैं थोड़े से। हिंट दे रही हूं, इंडोलेंट, इसके साथ दो तीन वर्ड्स और सिखाए थे लास्ट वीडियो में। आप सब मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए। नाउ लेट्स कम टू द नेमोनिक टेक्निक टू लर्न दिस वर्ड लैसिट्यूड। बहुत अच्छा वर्ड दिखा मुझे उसमें, इसमें LASSI, लस्सी। जैसे हम लोग बढ़िया सा लंच करते हैं, लस्सी भी लेते हैं, तो क्या आती है, आलस, नींद। लैसिट्यूड मीन्स a state of physical and mental weariness where we are not active, physical and mental inactiveness bhi hum keh sakte hain. Jab hum active nahi hai, thoda sa lazy feel kar rahe hain, lethargic feel kar rahe hain, indolent feel kar rahe hain, aalas feel kar rahe hain. Dobara se ek bar yaad karte hain, lassitude means a state of physical and mental weariness or inactiveness where we don't feel much active. जब हम बहुत आलस फील करते हैं, आलस के लिए हम और वर्ड्स भी यूज कर सकते हैं, दैट इज लेथार्जी। एंड जो बंदा फुल ऑफ लेथार्जी है, ही और शी इज कॉल्ड लेथार्जिक और इंडोलेंट। सो लस्सी पीते ही क्या आ जाती है, आलस। सो लैटिट्यूड मींस आलस। नेक्स्ट इन द रो इज एक्सटर्पेट, EXTIRPATE। एक्सटर्पेट मींस टू इराडिकेट समथिंग और कंप्लीटली डिस्ट्रॉय, किसी चीज को तो पूरी तरीके से खत्म करना, डिस्ट्रॉय। सो अब देखिए, इरेडिकेट कर देना किसी चीज को, पूरी तरह से खत्म कर देना को हम एक्सटर्पेट कहते हैं। जैसे कोई भी हम एग्जांपल ले सकते हैं कि बहुत ज्यादा मोटे हो रहे थे मेरे फादर, उन्होंने एक्सरसाइज की और अपना सारा फैट इराडिकेट कर दिया या कंप्लीटली खत्म कर दिया। इराडिकेट कर दिया, खत्म कर दिया, कम कर दिया या पूरी तरह खत्म कर दिया। नाउ लेट्स कम टू द निमोनिक टेक्निक टू लर्न इट। हियर एक्सटर वर्ड इज समवेयर और अदर रिलेटेड टू एक्स्ट्रा, एंड हियर दिस वर्ड पेट मतलब पेट। तो एक्स्ट्रा पेट निकल जाता है तो हम क्या करते हैं, वी ट्राई ऑल द एफर्ट्स टू कंप्लीटली इराडिकेट इट। दिस इज अ निमोनिक टेक्निक टू लर्न इट। एक्स्टर्पेट मतलब एक्स्ट्रा पेट। एक्स्ट्रा पेट जैसे ही आ जाता है हम क्या करते हैं, हम उसको इराडिकेट करने की कोशिश करते हैं। सो एक्स्टर्पेट मींस टू इराडिकेट और टू कंप्लीटली डिस्ट्रॉय समथिंग। दिस इज हाउ we can learn this word extirpate. Thank you so much guys, keep watching our videos and yes, keep learning and keep loving us the way you are. Thank you so much, God bless.